हेलो गाइस, आज आपकी स्वागत है न्यू ब्लॉग में। तो आज हमारे यहाँ बारिश आ रही है बहुत तेज़, और हमारा धान भी लगने वाला है। जरा सा रह रहा है ना कि रह रहा है इतना ज़्यादा। देख सकते हैं आप, बहुत तेज़ बारिश आ रही है। तो इतना सा रह रहा है इधर से इधर, तो बारिश भी आ रही है बहुत तेज़। जा चुकी है, थोड़ा सा काम कर लेते हैं। तो हमारे लेबर जाते हुए खेत में धान लगाने इतने देर से बीज काट रही थी। फैलाते हुए उधर लगाते हुए था। तो अब मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय श्री राम।